डॉक्टर साहब, मुझे कई हफ्तों से खांसी थी तो दवाई लेने से ठीक तो हो गई, लेकिन क्या ये टीबी हो सकता है? हो सकता है। टीबी के लक्षण को नजरअंदाज करना खतरनाक हो सकता है। क्या आपने टेस्ट करवाया है? सोचा था ये खुद ठीक हो जाएगा। यही गलती सभी लोग करते हैं। टीबी का इलाज सही समय पर न करवाने से फेफड़ों को नुकसान होता है और शरीर के दूसरे भाग में भी फैलता है। और अब इसमें मैं क्या करूँ? तो आज ही जांच करवाइए और टीबी का पूरा इलाज लीजिए। टीबी का इलाज देर से लेना या आधा लेना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है।